Hello friends, good morning. We are in the end of this exercise and today we will complete the 11.3, right? 7 sum आगे हो चुके थे, 8 sum will start today. और 8 sum में एक नया concept आपको देना है जो book में consider नहीं किया हुआ है, पर question उसके ऊपर dependent हमें पूछा हुआ है. So let us see the question number 8. आप भी पढ़ो. Find the equation of the plane with intercept 3 on y-axis, means y-intercept 3 and parallel to z-o-x plane. Our required plane is parallel to z-o-x plane. अभी आप देख लो यहाँ पे, this is x-axis, this is z-axis, this is y-axis. Our required plane is parallel to z-o-x plane like this. And the required plane is intersecting y-axis at 0, 3, 0. Because y-intercept is 3. If y-intercept is 3, so the intersecting point of y-axis will be 0, 3, 0. ये आपको एकदम पता है, right? तो ये सब मैं आपको दो method से करवाऊंगा. एक तो MCQ में चलेगी आपको, और दूसरी वाली जो method है वो भी proper है, पहली वाली भी proper है. अगर 2 marks में अगर ये question आ गया तो आपको second method से करना है, बाकी direct भी आप कर सकते हो. कैसे देखो, we have an equation for the intercept form, that is x upon a plus y upon b plus z upon c equal to 1, or we can say x upon l plus y upon m plus z upon n is equal to 1. तो l में वहां पे intercepts हो जाएंगे. अगर plane x axis को parallel है तो वो x एक्सिस को कभी इंटरसेक्ट नहीं करेगा, और अगर वो x एक्सिस को इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है तो हमें x इंटरसेप्ट नहीं मिलेगा. अगर x इंटरसेप्ट हमारे पास नहीं है, देन द इक्वेशन ऑफ प्लेन विल बी y अपॉन b प्लस z अपॉन c इक्वल टू 1. इफ प्लेन इज पैरेलल टू y एक्सिस, सो इट विल नॉट इंटरसेक्ट टू y एक्सिस, देयरफॉर इट्स इक्वेशन विल बी x upon a plus z upon c equal to 1. But if plane is parallel to z-o-x plane को वो parallel है, इसका मतलब ये हुआ कि it is parallel to z-axis as well as x-axis. दोनों को intersect नहीं करेगा, मतलब x intercept भी नहीं मिलेगा और z intercept भी नहीं मिलेगा, तो हमें सिर्फ और सिर्फ y intercept मिलेगा. तो डायरेक्ट वी कैन से y अपॉन b इज इक्वल टू 1, बिकॉज y इंटरसेप्ट इज, सो y अपॉन 3 इज इक्वल टू 1, देयरफॉर y इक्वल टू 3 विल बी द इक्वेशन. ये आप डायरेक्ट आंसर दे सकते हो. से हियर प्लेन इज पैरेलल, प्लेन इज सो सॉरी y इंटरसेप्ट ऑफ प्लेन इज 3, देयरफॉर हियर plane is 3 and plane is parallel to z-o-x plane, therefore it will not intersect to z and x axis, means x and z intercepts does not exist, therefore equation of plane will be y upon 3 is equal to 1. So y equal to 3 will be equation of the required plane. आप orally इस तरह से answer दे सकते हो. Second method में क्या है? Second method में calculation के साथ जाना है. Here
the plane is parallel to ZOX plane, it means that it will be perpendicular to y axis. आप देख सकते हो अगर वो ZOX plane को parallel है तो वो y axis को perpendicular होगा. Therefore, the unit vector in the direction of y axis will be the normal of our plane. क्योंकि normal हमें किसे कहेंगे, जो भी vector plane को perpendicular होगा. Any vector which is perpendicular to plane is called the normal. Here P plane is passing through 030 because its y intercept is 3. Also plane is parallel to ZOX plane. Therefore, it will be perpendicular to y axis, and therefore unit vector in the direction of y axis will be its normal. Therefore, normal n bar equal to 0 I caret plus 1 j caret plus 0 k caret, or you can say 0 1 0 or j caret only you can write. So, देखो हमारे पास normal आ गया, normal भी है and point भी है. So, equation of plane, therefore equation of plane passing through zero three zero and having normal n bar is equal to 010 is r bar dot n bar is a bar dot n bar. हमारे पास दो तीन फॉर्म है इस तरह के. अब कोई भी इक्वेशन लगाओ सेम ही आंसर मिलेगा. चलो r bar means जनरल वेक्टर ऑफ द प्लेन, n bar means नॉर्मल दैट इज 010, a bar is 030 dot 010. Therefore, x 0 is a 0, y 1 is a y, z 0 is a 0 equal to 3, which is our required equation of the plane. मतलब आप orally भी answer दे सकते हो, इस तरह से calculation से भी answer आप दे सकते हो. चलो question number 9, बहुत बढ़िया सम है. Find the equation of plane through the intersection of two planes this and this and also passing through 2 to 1. ये concept मैंने आपको दिया था याद हो तो, कि equation of plane passing through intersection of two planes is first plane plus lambda into second plane equal to 0. Equation of circle passing through point of intersection of two circles is first circle plus lambda into second circle equal to 0. Equation of parabola through the intersection of two parabolas is first parabola plus lambda into second parabola equal to 0. Same way, we can say
equation of any curve passing through two curves, passing through intersection of two curves is first curve plus lambda into second curve equal to zero. This is the concept of this sum. So, chalo, question number 9. Find the equation of plane passing through intersection of the two planes, this and point this. So, let us start. Equation of plane through the intersection of the planes first is 3x minus y plus 2z minus 4 equal to 0 number 1, and second one is x plus y plus z, minus 2 equal to 0 is first plane, means 3x minus y plus 2z minus 4 plus lambda into second plane, means x plus y plus z minus 2 equal to 0 is number 3. Now it is family of the planes. This is the equation of family of the planes. It will give infinitely many planes. कैसे? अगर दो plane हैं, वो दोनों plane एक दूसरे को intersect करते हैं. Like this. Both the planes are intersecting here. So this will be the intersecting line. अब ये लाइन में से कितने प्लेन पास होंगे? इनफाइनाइटली मेनी. लाइक दिस इज पासिंग थ्रू दैट इंटरसेक्शन पार्ट, दिस इज पासिंग थ्रू दैट इंटरसेक्शन पार्ट. सो इट विल गिव इक्वेशन ऑफ ऑल द प्लेन्स बाय पुटिंग डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू ऑफ लैम्ब्डा. अगर हमारे पास पर्टिकुलर लैम्ब्डा गया, देन वी विल गेट पर्टिकुलर प्लेन. तो हर एक प्लेन के लिए आप, जैसे इतने सारे बंच है, पूरा बंच है, सारे प्लेन आर पासिंग थ्रू द इंटरसेक्शन ऑफ दिस पार्ट. Right, so we want to find the particular equation of the plane. So for that, there should be some condition. What is the condition? The required plane is passing through 2, 2, 1, which passes through 2, 2, 1, which passes through 2, 2, 1. So 2 to 1 will satisfy this equation. तो मैं 2 to 1 के coordinates यहाँ पे दिखाऊंगा. Therefore, देखते रहना. 3 into 2, 3 to the 6, minus 2, y is 2, z is 1, so plus 2, minus 4, plus lambda into x is 2, y is 2, z is 1, 2 is 2, equal to is equal to 0 is 0. Therefore, plus 2 minus 2 chal base, plus 2 minus 2 chal base, 6 minus 4 is 2, plus lambda, 2 plus 1 is 3, equal to 0. So lambda is equal to minus 2 by 3. देखो मुझे लैम्ब्डा की पर्टिकुलर वैल्यू मिली ना. नाउ पुट दिस वैल्यू इन इक्वेशन 3, सब्स्टिट्यूट इन 3. सो इट विल बी 3x माइनस y प्लस 2z माइनस 4. In place of lambda, we will put minus 2 by 3 into x plus y plus z
माइनस टू इक्वल टू जीरो. नाउ थ्री इज एलसीएम. एक स्टेप में ज्यादा लिखूंगा आपके लिए. सो थ्री यहां पे मल्टीप्लाई होगा थ्री इंटू थ्री एक्स माइनस वाई प्लस टू जेड माइनस फोर माइनस टू इंटू एक्स प्लस वाई प्लस जेड माइनस टू इक्वल टू जीरो. देयरफॉर नाइन एक्स माइनस थ्री वाई प्लस सिक्स जेड माइनस ट्वेल्व. माइनस टू अंदर मल्टीप्लाई करो. सो माइनस टू एक्स माइनस टू वाई माइनस टू जेड प्लस फोर इक्वल टू जीरो. देयरफॉर नाइन एक्स माइनस टू एक्स इज सेवन एक्स माइनस थ्री वाई माइनस टू वाई इज माइनस फाइव वाई प्लस सिक्स जेड माइनस टू जेड प्लस फोर जेड माइनस ट्वेल्व प्लस फोर माइनस एट इक्वल टू जीरो विच इज रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ प्लेन. अगर आपको वेरीफाई करना है कि ये सही में टू टू में से पास हुआ है कि नहीं, तो आप टू टू वन टिकाओ यहां. चलो x इक्वल टू टू सो प्लस फोर्टी, y इक्वल टू टू सो माइनस टेन, z इज इक्वल टू वन टू प्लस फोर एंड माइनस एट. प्लस फोर्टीन प्लस फोर प्लस एटीन माइनस टेन माइनस एट माइनस एटीन प्लस एटीन माइनस एटीन जीरो. हो गया कि नहीं? राइट. सो प्लीज राइट डाउन दिस. देखो क्वेश्चन टेन भी सेम कैटेगरी का है, पर एक मसल हल्का सा उन्होंने अलग से डाला हुआ है कि जो नाइन्थ सम में था जो इक्वेशन ऑफ प्लेन्स थे वो कार्टेशियन थे, जबकि यहाँ पे हमें दिया हुआ है वेक्टर फॉर्म, और लाना भी वेक्टर फॉर्म में है ऐसा बोला है. अब क्वेश्चन पढ़ते रहना. लाना भी फाइंड द वेक्टर इक्वेशन ऑफ द प्लेन थ्रू द इंटरसेक्शन ऑफ द प्लेन्स दिस एंड दैट एंड ऑल्सो पासिंग थ्रू दिस पॉइंट. कंडीशन इज सेम, दोनों में कंडीशन सेम है. डिफरेंस क्या है? वहां पे गिवन गिवन इक्वेशन कार्टेशियन थे और आंसर भी हमने कार्टेशियन में दिया था. यहाँ गिवन वेक्टर फॉर्म है और आंसर भी वेक्टर में लाना है. मतलब हल्का सा मसाला चेंज किया हुआ है और कुछ नहीं. सो लेट अस स्टार्ट. सबसे पहले मैं दोनों प्लेन को कन्वर्ट करूंगा कार्टेशियन में. हियर आर बार डॉट टू आई कैरेट प्लस टू जे कैरेट माइनस थ्री के कैरेट इक्वल टू सेवन बाई टेकिंग आर बार इज इक्वल टू एक्स वाई जेड बिकॉज इट इज जनरल पॉइंट. देन नॉर्मल इज टू टू माइनस थ्री इक्वल टू सेवन. नाउ सिंप्लीफाई दिस. सो टू एक्स प्लस टू वाई माइनस थ्री जेड माइनस सेवन इक्वल टू जीरो इक्वेशन नंबर वन. नाउ फॉर द सेकेंड प्लेन एंड आर बार डॉट टू आई कैरेट प्लस फाइव जे कैरेट प्लस थ्री के कैरेट इक्वल टू नाइन. देयरफॉर एक्स वाई जेड डॉट 253 इक्वल टू 9. देयरफॉर 2x प्लस 5y प्लस 3z माइनस 9 इक्वल टू 0. दोनों प्लेन हमारे आ गए कार्टेशियन फॉर्म में. नाउ इक्वेशन ऑफ प्लेन. नाउ इक्वेशन ऑफ प्लेन पासिंग थ्रू इंटरसेक्शन ऑफ द प्लेन्स ऑफ द प्लेन्स वन एंड टू, मैंने नंबर दे दिए, इज
फर्स्ट प्लेन प्लस लैम्बडा इंटू सेकेंड प्लेन, वही मेथड। सो 2x प्लस 2y, 2x प्लस 2y माइनस 3z माइनस 7 प्लस लैम्बडा इंटू 2x प्लस 5y प्लस 3z माइनस 9 इक्वल टू 0 नंबर 3। इट गिव्स इनफाइनेटली मेनी प्लेन्स फॉर डिफरेंट वैल्यू ऑफ लैम्बडा, इट विल गिव डिफरेंट डिफरेंट प्लेन। हमें किसकी जरूरत है? विच इज पासिंग थ्रू टू 1 3, देयर इज अ क्लू विच पासिस थ्रू टू 1 3। सो 2 1 3 विल सेटिस्फाई दिस इक्वेशन, 2 1 3 विल सेटिस्फाई दिस इक्वेशन। सो पुटिंग x इक्वल टू 3, y इक्वल टू 1 एंड z इक्वल टू 3, सो 2 इंटू 2 4, 2 इंटू 1 प्लस 2, माइनस 3 इंटू 3 माइनस 9 माइनस 7 प्लस लैम्बडा, 2 इंटू 2 4, 5 इंटू 1 5, 3 इंटू 3 9 माइनस 9 is equal to 0. Now 9 minus 9 minus 7 minus 16, 4 plus 2 plus 6, plus 6 minus 16 means minus 10, plus lambda into plus 9 minus 9 chal basse, 4 plus 5 is 9 equal to 0. Therefore lambda will be lambda equal to 10 by 9। देखो lambda की value will be 10 by 9। ये लैम्बडा की वैल्यू हम रखेंगे इक्वेशन 3 में। सब्स्टिट्यूट इन 3, सो देन 2x प्लस 2y, 2x प्लस 2y माइनस 3z माइनस 7 प्लस 10 बाई 9 प्लस 10 बाई 9 इंटू 2x प्लस 5y, 2x प्लस 5y प्लस 3z माइनस 9 इक्वल टू 0। अब 9 मैंने एलसीएम लिया, मतलब मैं यहां पर डायरेक्ट मल्टीप्लाई करूंगा। सो 9 टू जा 18x प्लस 9 टू जा 18y प्लस 9 3 जा माइनस 27z प्लस 9 7 जा माइनस 63। 10 को यहां पे मल्टीप्लाई करो, प्लस 10 टू जा 20x प्लस 50y प्लस 30z माइनस 90 इक्वल टू 0। देयरफॉर प्लस 18x प्लस 20x इट विल बी 38x प्लस 18y प्लस 50y विल बी 68y, 68y प्लस माइनस 27 प्लस 30z इज प्लस 3z, माइनस 63 माइनस 90 इज माइनस 153 इक्वल टू 0। ये आ गया हमारा प्लेन, बट इट इज इन कार्टेशियन फॉर्म और हमें रिक्वायरमेंट है वेक्टर फॉर्म में। तो टू कन्वर्ट इन वेक्टर फॉर्म वी विल राइट 38x प्लस 68y प्लस 3z इज 153। अब x y z के जो भी कोएफिशिएंट है वो बनाएंगे एलिमेंट्स ऑफ द नॉर्मल। सो वी कैन राइट इन दिस वे r बार डॉट 38i कैरेट प्लस 68j कैप प्लस 3k कैप इक्वल टू 153 विच इज रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ प्लेन, विच इज
required equation of plane. कितना इजी हो गया, क्लियर पॉइंट. सी इट इज ऑल्सो ऑफ दैट टाइप सम, पर जो सेकेंड कंडीशन क्लू है ना वो यहाँ पे थोड़ी चेंज हुई है. फाइंड द इक्वेशन ऑफ द प्लेन थ्रू द लाइन ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ प्लेन्स दिस एंड दिस विच इज परपेंडिकुलर टू दिस प्लेन. आगे वाले दो सम्स में मैं पॉइंट दिया था, यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि फाइंड द इक्वेशन ऑफ प्लेन विच इज परपेंडिकुलर टू दिस प्लेन. सो द रिक्वायर्ड प्लेन इज परपेंडिकुलर टू दिस प्लेन. मान लो कि ये हमारा रिक्वायर्ड प्लेन है एंड इट इज गिवन प्लेन. इट इज ये हम जो डिराइव करेंगे वो प्लेन आएगा. गिवन तो ये दोनों है, वहां से हम एक प्लेन डिराइव करेंगे, तो ये डिराइव्ड प्लेन है, इट इज रिक्वायर्ड प्लेन. अगर दोनों परपेंडिकुलर टू ईच अदर है तो उनके जो नॉर्मल होंगे वो भी परपेंडिकुलर टू ईच अदर होंगे. तो इफ टू प्लेन्स आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर देयर नॉर्मल्स विल बी परपेंडिकुलर टू ईच अदर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड द इक्वेशन ऑफ प्लेन थ्रू द इंटरसेक्शन ऑफ दिस टू प्लेन्स. सो इक्वेशन ऑफ प्लेन through the line of intersection of the planes. First plane is x plus y plus z minus 1 equal to 0 and second one is 2x plus 3y plus 4z is, अभी मैं इक्वेशन ऑफ प्लेन लिखने जा रहा हूं, दैट विल बी फर्स्ट प्लेन प्लस लेमड़ा इंटू सेकेंड प्लेन इज इक्वल टू 0 इज x plus y plus z minus 1 plus lambda into 2x plus 3y plus 4z minus 5 equal to 0 number 3. It is derived plane. ये दिया भी नहीं है, मांगा भी नहीं है, पर हमने हमारे जरूरत के हिसाब से इसे डिराइव किया हुआ है. अब दिस प्लेन ये रिक्वायर्ड बनने वाला है, दिस विल बी रिक्वायर्ड प्लेन व्हेन इट इज परपेंडिकुलर टू दिस प्लेन. तो भी दोनों के नॉर्मल भी परपेंडिकुलर रहेंगे, दोनों के नॉर्मल परपेंडिकुलर है तो उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा. इसका नॉर्मल तो इजीली वी कैन से, बट इसका अगर नॉर्मल निकालना है तो मुझे इसे कार्टेशियन फॉर्म मींस lx plus my plus nz इक्वल टू d में लाना पड़ेगा. तो फॉर दैट वी आर एक्सपांडिंग दिस. देयरफॉर सी x plus y plus z minus 1 plus 2 lambda x प्लस 3 लेमड़ा वाई प्लस 4 लेमड़ा जेड प्लस सॉरी माइनस 5 लेमड़ा इक्वल टू 0. अभी एक्स वाली टर्म्स लेंगे हम. सो एक्स प्लस 2 लेमड़ा एक्स मींस 1 प्लस 2 लेमड़ा इंटू एक्स. वाई प्लस 3 लेमड़ा वाई मींस 1 प्लस 3 लेमड़ा इंटू वाई. z plus 4 lambda z, so 1 plus 4 lambda into z, minus 1 minus 5 lambda, minus 1 minus 5 lambda equal to 0. मैंने इसे कन्वर्ट कर दिया कार्टेशियन फॉर्म में. lx plus my plus nz plus d equal to 0. अब मैं यहां से इनका नॉर्मल इजीली डिफाइन कर सकता हूं. Whose normal n1 bar equal to, देखो x y z के जो कोएफिशिएंट होंगे
वो बनाएंगे नॉर्मल. सो 1+2 लैम्बडा फर्स्ट एलिमेंट, 1+3 लैम्बडा सेकेंड एलिमेंट, 1+4 लैम्बडा थर्ड एलिमेंट, एंड x-y+z, एंड नॉर्मल ऑफ x-y+z = 0 is n2 bar is equal to 1-1, 1. Here both the planes are perpendicular to each other. ये हमें कंडीशन दे रखी है. Here both the planes are perpendicular to each other. That implies उनके जो नॉर्मल है वो भी परपेंडिकुलर होंगे. अगर नॉर्मल परपेंडिकुलर है तो उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा. अगर उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो है तो हमारा काम हो गया. दैट इंप्लाइज व्हाट इज n1 bar, 1+2 लैम्बडा, 1+3 लैम्बडा, 1+4 लैम्बडा, डॉट n2 bar, दैट इज 1-1, 1, 1-1, 1 इक्वल टू 0. सो दैट इंप्लाइज, चलो 1+2 लैम्बडा इंटू 1 इज 1+2 लैम्बडा, 1+3 लैम्बडा इंटू -1 इज -1, -3 लैम्बडा, 1+4 लैम्बडा इंटू 1 इज +1, +4 लैम्बडा इक्वल टू 0. नाउ 4+2 6-3 3 लैम्बडा, +1 -1 चल बसे, 1+1 बचा हुआ है. दैट इंप्लाइज लैम्बडा इज इक्वल टू -1/3. ये लैम्बडा की वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट करेंगे 3 में. सब्स्टिट्यूट इन 3, देयरफॉर द इक्वेशन विल बी x+y+z-1, x+y+z-1, फिर लैम्बडा की वैल्यू -1/3 इंटू 2x+3y+4z-5. अब इतना तो आपके लिए बनता है बेटा. सो प्लीज इतना लिख लो आप. देखो डिस्टेंस ऑफ पॉइंट फ्रॉम द प्लेन, उसके हमारे पास दो फॉर्मूले है. एक है फ्रॉम द पॉइंट और दूसरी है फ्रॉम द ओरिजिन. दोनों एक दूसरे के साथ रिलेटेड है. तो क्या फॉर्मूले है, देखो. डिस्टेंस ऑफ ax1 y1 z1 फ्रॉम द प्लेन LX+MY+NZ+D इक्वल टू 0 इज इक्वल टू मोड. अब जिस प्लेन से हमें डिस्टेंस लेना है उस प्लेन के इक्वेशन में हमें XYZ मतलब जो कोऑर्डिनेट जिस पॉइंट से हमें डिस्टेंस चाहिए उसके कोऑर्डिनेट्स वहां पे सब्स्टिट्यूट करेंगे. विल पुट X1 इन प्लेस ऑफ X, सो LX1. इसी प्रकार y कोऑर्डिनेट my1+nz1+d अपॉन अंडर रूट l² + m² + n² ये हो गया डिस्टेंस फ्रॉम द पॉइंट.
अगर आपको डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन चाहिए तो करना क्या है, यही इक्वेशन में इन प्लेस ऑफ एक्स वन वाई वन जेड वन सब्स्टिट्यूट जीरो जीरो जीरो. सो डिस्टेंस ऑफ ओ जीरो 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 फ्रॉम द प्लेन एल एक्स प्लस एम वाई प्लस एन जेड प्लस डी इक्वल टू जीरो इज सी आफ्टर पुटिंग एक्स वन वाई वन जेड वन जीरो द फॉर्म विल बी मोर डी अपॉन अंडर रूट एल स्क्वेर प्लस एम स्क्वेर प्लस एन स्क्वायर. बस यही फॉर्मूला पे डिपेंडेंट यहाँ पे हमें चार सम्स दिए हुए हैं, दो मैं करवाऊंगा तो आपको होमवर्क में देने वाला हूं. इतना इजी है सी. पॉइंट इज गिवन विच इज ओरिजिन और प्लेन इज गिवन. प्लेन को आपको ये फॉर्म में लाना है, बस इतना याद रखो. हाँ सो डिस्टेंस ऑफ जीरो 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 Distance of 0, 0, 0 from the plane 3x minus 4y plus 12z minus 3 equal to 0 is equal to, देखो origin से distance चाहिए, so mod d, d is minus 3. So minus 3 upon under root L square means 9 plus M square means 16 plus N square means 144. So equal to it will be 3 upon under root 144 plus 6 150 plus 10 160 plus 9 169 which is square of 13. So it will be 3 by 13. It is the distance of origin from the plane. अब यहां पे पॉइंट दिया हुआ है, तो डिस्टेंस ऑफ थ्री माइनस टू वन फर्स्ट वाली फॉर्मूला आएगी. डिस्टेंस ऑफ दिस फ्रॉम द प्लेन टू एक्स माइनस वाई प्लस टू जेड प्लस थ्री इक्वल टू जीरो इज इक्वल टू मोड एल एक्स वन सो टू इंटू थ्री प्लस एम वाई वन इंटू माइनस टू प्लस एन जेड वन प्लस डी अपॉन अंडर रूट एल स्क्वेर मीन्स फोर एम स्क्वेर मीन्स वन एन स्क्वेर मीन्स फोर इक्वल टू सिक्स प्लस टू प्लस टू प्लस थ्री अपॉन अंडर रूट नाइन. सिक्स प्लस टू एट प्लस टू टेन प्लस थ्री थर्टीन सो थर्टीन एन स्क्वायर रूट ऑफ नाइन इज थ्री. सो दिस इज द आंसर. सो ये 14 सम करने के बाद 12 और 13 ओमिटेड है. सो 14 सम करने के बाद आज हमारी एक्सरसाइज 11.3 कंप्लीट हो रही है. सो इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टार्ट मिसेलेनियस एक्सरसाइज. तब तक के लिए सी यू. बाय बाय टाटा.